इसमें पूरा हेयर इतना गंदा हो गया, इसका साफ करना पड़ेगा। मैं इसका साफ कर दिया, पूरा खराब था, पूरा गलीज था। अभी कॉइल जरूरी मेंटेन चाहिए, नहीं तो लाइफ खराब होता है। इसका 2015 में खरीदी किया था, अभी 23 स्टिल वर्क कर रहा है, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है।